Hello and good morning to all of you, and welcome to your own channel RS Tutorial. So today I'm going to explain you partial differential equation of first order. Student, in a partial differential equation of first order, today we will see the method of multipliers. ठीक है, इससे पहले student मैंने आपको first method बता दी थी, that is the grouping method. But in this, we will see the multipliers. जो भी new student है, जिसने इससे पहले मेरा video नहीं देखा है, so please video को देख लीजिए, first part उसका, मिस पर आपको उसका link दे दूंगी, I button पे या description पे, okay? So this is the second part, and आपको इस पर भी समझ में आएगा बच्चे, ये अलग एक particular method है, okay? तो मैंने first वाले पे, first video पे, I have told you, some rules. So in this I will show you that rules, so just pause this video and read that statements, okay? And we will solve the next method of multipliers with the rules and with example, okay? So let's see student, now we see solution for the Lagrange equation, okay? So this is the name of the method, okay? And this is the standard form. This is the first condition. This is the format of your equation or format of your question. Okay, now with the help of this equation, you just have to find this auxiliary equation. Okay, how? We will see in a example. Okay, just see these rules. Okay, we will see with the help of example. Okay, this is the third step, in which we get two equations. With the help of that two equations, we can find the value of u and v. You can say c1 and c2. Okay, so just combine these two equations. So with the help of these two equations, you will get the final answer. Okay, so in the format of your final answer or general solution can be this and can be this. Okay, this is the three format. Understand students, so this is the particular rule, or you can say particular method to solve a Lagrange equation only. But what is the three parameters, so you can say the three methods to solve the auxiliary equation. But auxiliary equation ko solve karne mein hamesha aapko alag alag methods milengi. और आपको मेथड कब अप्लाई करनी है बच्चे, मैं आपको भी बता देती हूँ. ठीक है, मैंने इसे फर्स्ट वीडियो पर भी बताया था. ठीक है, सो यहाँ पर जो भी कंडीशन होगी उसके अकॉर्डिंग ही आपका मेथड कौन सा अप्लाई होगा, ग्रुपिंग, मल्टीप्लायर और कंबाइन. ठीक है, कॉम्बिनेशन, ये कौन सी मेथड अप्लाई होगी ये डिपेंड करेगा कि आपको सोल्यूशन यहाँ से कहाँ जा रहा है. ठीक है, अगर ग्रुपिंग से सॉल्व होता है तो वेल एंड गुड, आप ग्रुपिंग से सॉल्व कीजिए. बट अगर ग्रुपिंग में प्रॉब्लम होती है सो प्लीज टेक दी मल्टीप्लायर मैथड, अगर मल्टीप्लायर से भी नहीं होती है सो प्लीज टेक दी कॉम्बिनेशन. Okay, so today we will see the multiplier. Let's see. So student, this is the format and this is the method. So let's see how we will solve. Okay, so this method has some rules, that is this equation can be solved with the help of this format. Okay, where you can see what is the PQR and where PQR is used and LMN. ओके, सो दिस इज द फॉर्मेट. नाउ जब मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगी तब मैं इस फॉर्मेट को अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगी बच्चे. ठीक है, बट आप अभी आप देख लीजिए कि ये फॉर्मेट है जो हम आगे यूज करेंगे. ओके, सो लेट्स सी द एग्जांपल. स्टूडेंट लेट्स सी वन थिंग हियर यू शुड मेक द डिनोमिनेटर जीरो. ओके, आपको वैल्यूज ऐसे रखनी है. ठीक है, कैसे रखनी है वो मैं आपको बताऊंगी, और किसकी वैल्यू आपको रेंडमली खुद सेलेक्ट करनी है ये भी मैं आपको बताऊंगी. ठीक है, सो आपको वैल्यूज ऐसे रखनी है यहाँ पर एल एम एंड एन की, कि यहाँ पर क्या होगा, वैल्यूज रखने पे ये पूरा टर्म जो है हमारा पूरा डिनोमिनेटर है वो जीरो में कन्वर्ट हो जाए. ठीक है, आपको ऐसा करना ही है बच्चे. ठीक है, सो जैसे ही ये जीरो पे कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, मैंने यहाँ पर लिखा है ना this is equals to zero, it means जैसे ही आप यहाँ zero रखेंगे so this will also equate with the zero. Okay, now let's see the example. Now let's see, this is the format of your question. Okay, now just compare this equation with the standard one. Let's see, this equation is given. Okay, and this is your standard equation.
Okay, now compare this given equation with the standard equation and you will get the value of P, Q and R, as you can say. See, okay, let's see here. You get the value of P, Q and R. Okay, where from where? You can see, student, with the standard equation, P is given in the place of P and in the place of small q, Q is given. But in the place of capital Q, this term is given and in the place of capital P, this term is given. As in the place of R, this term is given. That's why just equate these values. So, we get the value of P, Q and R. Now, this is the first step which we have done. Okay. Now, what is the second step? Our Lagrange auxiliary equation. And this is the standard form for the Lagrange auxiliary equation, as you can see. Now, we know the value of P, Q and R. So, just put these value in this auxiliary equation. And you can see here, you get this. Okay. Now, this is your second equation. Bache, har question pe format yahi rahega. Aap koi bhi question utha lijiye, format yahi rahega. ठीक है तो आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है कि मैम ने ये वाला करा दिया है तो नेक्स्ट मुझसे बनेगा कि नहीं. ऑब्वियसली आपकी सिर्फ वैल्यूज चेंज होगी स्टूडेंट पी क्यू आर की, बाकी प्रोसीजर आर सेम. ओके, जहां पर भी चेंज होगा उसके लिए मैंने अलग से आपके लिए एक वीडियो और रूल बनाया हुआ है. ठीक है, नाउ सी यू गेट फर्स्ट इक्वेशन. ओके, नाउ स्टूडेंट आफ्टर दिस when you get this second equation, आपको इस method में बच्चे two times, okay, two times three roots को आपको खुद find out करना है कि हम ऐसे कौन से तीन roots लें कि आपका जो denominator है वो zero हो जाए. हमने मैंने आपको ये बताया था ना, ये formula इस फॉर्मूले पे, इस फॉर्मेट पे आपको इस इक्वेशन को चेंज करना है. सो नाउ यू कैन सी इन द प्लेस ऑफ पी क्यू आर वी हैव रिटन दीज वैल्यूज. सो सिमिलरली आपको ये इक्वेशन, ये जो आपका फॉर्मेट है उसको आपको लिखना है. ठीक है, सो इन द प्लेस ऑफ पी, इन द प्लेस ऑफ क्यू, इन द प्लेस ऑफ आर वैल्यूज को रखना है. ठीक है बच्चे, L, M और N की वैल्यू आपको खुद फाइंड आउट करनी है. आपको कैसे फाइंड आउट करनी है? ऐसे फाइंड आउट करनी है कि जब आप P, Q और R की वैल्यू, ये P, Q और R की वैल्यू जब आप इस फॉर्मेट पर रख देंगे, ठीक है, इस फॉर्मेट पर रख देंगे तो L, M और N की ऐसी कौन सी वैल्यूज आप रखेंगे कि ये जो सारा डिनोमिनेटर है वो जीरो हो जाए. ठीक है, तो देखिए मैंने लिया है 1 अपॉन एक्स, 1 अपॉन वाई, 1 अपॉन जेड. अब आप सोच रहे होंगे कि मैम हमें कैसे पता चलेगा कि यही है. आप एक बार अपनी सारी वैल्यूज को इस फॉर्मेट पर देखिए, ये है फॉर्मेट, स्टैंडर्ड फॉर्मेट जो था मैंने अभी आपको दिखाया है, मैंने दोबारा राइट नहीं किया है. ठीक है, रीराइट नहीं किया है बच्चे, आप एक बार रीराइट कर लीजिएगा यहाँ पर. ये फॉर्मेट जो मैंने बताया था ऊपर, आप यहाँ पर एक बार लिख लीजिएगा. ठीक है, मैंने यहाँ वैल्यूज रखी है बच्चे. जैसे आपने यहाँ वैल्यूज रिटन की, किसकी बच्चे? पी, क्यू और आर की. आपको खुद इमेजिन करना है कि आप कौन सी वैल्यूज को रखेंगे कि सारा डिनोमिनेटर जीरो हो जाए. ठीक है, तो यहाँ पर मैंने इमेजिन किया और यहाँ पर 1/x, 1/y एंड 1/z ही ऐसी वैल्यू है जिसको पुट करने पे सारा डिनोमिनेटर कट हो जाएगा एंड एट लास्ट जीरो विल बी रिजल्ट. ओके, now you can see this is the value of P, Q and R. Now we put 1 upon x, 1 upon y, 1 upon z and xx, yy, zz will be cancelled out. What are the remaining terms, student? Just rewrite the remaining terms. See student, these are the remaining terms. Okay, now just open the bracket given in the denominator. ठीक है, denominator पे जो भी values दी हैं उसकी brackets को आप बच्चे open कीजिए. Now जो वैल्यूज कट रही है उसे काट दीजिए. ठीक है, तो जो वैल्यू क्या हो रही है? सब्ट्रैक्ट हो रही है. हमने सारी वैल्यू सब्ट्रैक्ट की है, सारी वैल्यू ही सब्ट्रैक्ट हो गई है. एट लास्ट वी गेट दी जीरो इन द डिनोमिनेटर एंड दिस जीरो विल बी इक्वेटेड फ्रॉम द आरएचएस साइड. ठीक है, एंड यू विल गेट द थर्ड इक्वेशन. बच्चे ये जो इक्वेशन आई है, ये इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके इस पे बेस्ड हमारा आंसर होगा. ठीक है, सिमिलरली बच्चे मैंने जो अभी यहां पर क्या किया है,
इसको जो हमारी इक्वेशन थर्ड आई है उसको आपको इंटीग्रेट करना है एंड यू नो द रूल ऑफ द इंटीग्रेशन वेरी वेल. ओके नाउ दिस इज 1/x 1/y एंड 1/z. सो इंटीग्रेशन ऑफ 1/x विल गिव यू log x सिमिलरली विद द 1/y एंड 1/z. अंडरस्टैंड स्टूडेंट. अब देखिए यहाँ पर बच्चे, यहाँ पर तो ये फॉर्मूला ही है, दैट्स वाई हमने लॉग लिया है. सो आपको यहाँ पर कॉन्स्टेंट में डायरेक्ट c1 नहीं लेना है बच्चे, आपको यहाँ पर भी लॉग फॉर्मेट पे ही लेना है. ठीक है, सो लॉग फॉर्मेट पे लिया एंड दिस विल चेंज इन टू लॉग c1. बच्चे समझ में आ रहा है ना, नहीं आ रहा है सो प्लीज कमेंट. नाउ सी दिस लॉग, द फॉर्मूला ऑफ द लॉग यू नो दैट लॉग m प्लस लॉग n will be written as log m into n. ठीक है, सो बच्चे इसी तरीके से फॉर्मेट 3 के लिए भी है. नाउ log log will be cancelled out and you will get the equation 4th. ठीक है, सो दिस इज the फर्स्ट इक्वेशन ऑफ the आंसर. ओके, आपको अच्छे से रखना है बच्चे इस इक्वेशन को. और ये जो हमने यहाँ से l m और n की जो वैल्यूज हमने रैंडमली पुट की थी कि डिनोमिनेटर जीरो हो जाए, आपको सेम प्रोसीजर आपको फिर से एक बार करना है. एंड जैसे आपकी l m और n वाला प्रोसीजर आपको सेम करना है, अगेन आपको एट लास्ट एक इक्वेशन मिलेगी एंड वो इक्वेशन और ये इक्वेशन को क्या करेंगे हम, कंपेयर करेंगे एंड यू विल गेट द आंसर. ठीक है, सो नाउ सी, यही हमने सेकेंड स्टेप पे किया है. अगेन हमने रैंडमली x, y एंड माइनस वन l, m और n की वैल्यू रखी है. ठीक है, कैसे रखी है बच्चे, ये हमको खुद मेमोराइज करना है, खुद ही आइडेंटिफाई करना है कि हम ऐसे कौन सी वैल्यूज रखें कि डिनोमिनेटर जीरो हो जाए. ठीक है, सो नाउ अगेन हमने p, q और r की वैल्यू रखी है बच्चे, और l, m और n की वैल्यू हमने रख दी है x, y एंड माइनस वन. ठीक है, देखिए जैसे ही मैंने x, y माइनस वन रखा, ब्रैकेट्स को ओपन किया, मल्टीप्लाई किया, जो वैल्यू मल्टीप्लाई हो रही थी, सो ऑल वैल्यू विल बी कैंसल्ड आउट एंड यू विल गेट जीरो एंड दिस जीरो विल बी इक्वेटेड इन द आरजे साइड. ठीक है बच्चे, नाउ x, y एंड z हम ये वैल्यूज को क्या करेंगे, इस इक्वेशन को इंटीग्रेट करेंगे एंड आफ्टर इंटीग्रेशन यू विल गेट दिस वैल्यू. ओके, एंड दिस कैन बी रिटन एज हाउ, हियर दिस एंड दिस कैन बी रिटन एज दिस. ठीक है, सो आई टोल्ड यू दिस इक्वेशन, इक्वेशन सिक्स एंड दिस इक्वेशन, इक्वेशन फोर्थ विल बी योर आंसर. सो विद द हेल्प ऑफ इक्वेशन फोर्थ एंड इक्वेशन सिक्स वी गेट दिस. ओके, आई टोल्ड यू इन द फॉर्मेट, दिस इज द फॉर्मेट ऑफ योर आंसर. ओके, सो दिस इज योर आंसर स्टूडेंट एंड दीज आर योर प्रैक्टिस क्वेश्चन. ओके, आई हैव गिवन 3 क्वेश्चंस टू यू, सो प्लीज प्रैक्टिस दीज क्वेश्चंस. अगर इस क्वेश्चंस में भी कोई प्रॉब्लम है सो प्लीज कमेंट. ठीक है, आप कमेंट्स कर दीजिए, मैं आपकी कमेंट्स देख लूंगी. ओके, एंड आई विल रिप्लाई यू. सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, आई होप आपको ये मेथड समझ में आई हो बच्चे. सो थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब दिस वीडियो एज मच एज पॉसिबल. थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे एंड कीप स्माइलिंग.